नमस्कार दोस्तों, सोनी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। बच्चों में सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार होना एक आम समस्या है जो कि अक्सर छोटे बच्चों को होते रहते हैं और जिनकी वजह से पेरेंट्स को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि इन सभी समस्याओं को जड़ से खत्म कर देता है। दोस्तों, इस सिरप का नाम है सिनारेस्ट सिरप। इस वीडियो में आप इसकी पूरी डिटेल्स जानेंगे, तो वीडियो को स्किप न करिएगा, अंत तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सिनारेस्ट सिरप सेंटोर फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड का प्रोडक्ट है, जिसके प्रत्येक 5 ml सिरप में पैरासीटामॉल 125 मिलीग्राम, फेनाइलेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिलीग्राम, क्लोरफेनरामाइन मैलिएट 1 मिलीग्राम, सोडियम साइट्रेट 60 मिलीग्राम और मेंथाल 1 मिलीग्राम होते हैं। इसके 60 ml की एक बोतल की कीमत 80 रुपए है, जबकि 100 ml की एक बोतल की कीमत 100 रुपए है। इस सिरप में 5 दवाएं कॉम्बिनेशन में होती हैं और इसका प्रयोग कॉमन कोल्ड यानी सर्दी, जुकाम, छींके आना, नाक बहना, नाक का जाम हो जाना, आंखों से पानी आना, गले और सीने में जकड़न होना, खांसी, बुखार, बदन दर्द, एलर्जी, साइनस कलेक्शन आदि में किया जाता है। बच्चों में सर्दी, जुकाम और खांसी और बुखार के लिए यह एक काफी प्रभावशाली और बेहतरीन दवा है। आइए जानते हैं कि यह सिरप काम कैसे करता है। दोस्तों, सिनारेस्ट में पैरासीटामॉल 125 मिलीग्राम होता है। पैरासीटामॉल एक एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक साल्ट है जो कि मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस में स्थित हीट रेगुलेटरी सेंटर में पेन थ्रेशोल्ड को बढ़ा देता है, जिससे दर्द कम हो जाता है और शरीर के बढ़े हुए तापमान को घटा देता है, जिससे बॉडी नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाती है। इस प्रकार पैरासीटामॉल अपने एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक गुणों के कारण बुखार और बदन दर्द की प्रमुख औषधि है। सिनारेस्ट में दूसरा साल्ट है फेनाइलेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि एक एंटी हिस्टामिनिक या एंटी एलर्जिक दवा है। यह बॉडी में एलर्जी की वजह से होने वाले हिस्टामिन्स के रिलीज को रोकता है। यह नाक के आसपास ब्लड फ्लो को बढ़ाकर नजल कंजेशन और स्टिफनेस को रोकता है, यानी सर्दी में नाक जाम होने से और जकड़न होने से यह बचाता है। इस सिरप में तीसरा इंग्रेडिएंट है क्लोरफेनरामाइन मैलिएट। यह भी एंटी एलर्जिक साल्ट है जो कि रेस्पिरेटरी एलर्जी से बचाता है। यह नाक बहना, छींके आना, नाक में खुजली होना, आंखों में पानी आना और खांसना, इन सभी सिम्टम्स में आराम देता है। चौथा इंग्रेडिएंट है इस सिरप का सोडियम साइट्रेट, जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट है। यह म्यूकस को लिक्विफाइज यानी कि द्रवित करके ब्रोंकियल सिक्रेशंस को बढ़ा देता है और कफ को बाहर निकालता है और कफिंग में आराम पहुंचाता है। पांचवा इंग्रेडिएंट है इस सिरप का मेंथॉल, जो कि अपने कूलिंग और सूदिंग इफेक्ट की वजह से कफ और कोल्ड में काफी रिलीफ पहुंचाता है। सिनारेस्ट सिरप 5 ml दिन में 3 से 4 बार दिया जा सकता है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों में इसका प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए। सिनारेस्ट सिरप के कुछ वेरिएशन भी मार्केट में उपलब्ध हैं, जैसे कि सिनारेस्ट ओरल ड्रॉप्स, सिनारेस्ट एफ सिरप, सिनारेस्ट एफ ड्रॉप्स पेडियाट्रिक, सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन, सिनारेस्ट एफ प्लस सिरप। दोस्तों, इन सभी वेरिएशंस और सिनारेस्ट सिरप में क्या अंतर है, किसका प्रयोग कब करना है और किसके लिए करना है, यानी कितनी उम्र के बच्चों के लिए करना है और क्या डोज रहेगा, आइए इस पर एक नजर डालते हैं और ये ध्यान से देखिए, क्योंकि इन सभी में थोड़ा ही अंतर है। सिनारेस्ट सिरप में पैरासीटामॉल 125 मिलीग्राम, फेनाइलेफ्रेन 5 मिलीग्राम, क्लोरफेनरामाइन मैलिएट 1 मिलीग्राम, सोडियम साइट्रेट 60 मिलीग्राम और मेंथाल 1 मिलीग्राम होते हैं, जबकि सिनारेस्ट ओरल ड्रॉप्स में सोडियम साइट्रेट और मेंथाल नहीं होते हैं और फेनाइलेफ्रेन भी आधी मात्रा में होता है। सिनारेस्ट सिरप का प्रयोग 2 से 12 साल की उम्र के बच्चों में किया जाता है, जबकि सिनारेस्ट ओरल ड्रॉप्स इन्फेंट्स के लिए है, यानी 1 माह से 2 साल के बच्चों में इसका प्रयोग किया जाता है और इन दोनों का प्रयोग बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी, नाक बहने में किया जाता है। अगला है सिनारेस्ट एफ सिरप। दोस्तों, सिनारेस्ट एफ सिरप में पैरासीटामॉल नहीं होता, इसमें फेनाइलेफ्रेन, क्लोरफेनरामाइन मैलिएट, सोडियम साइट्रेट और मेंथॉल ही होते हैं और इसका प्रयोग 2 से 12 साल के बच्चों में किया जाता है और ऐसी कंडीशन में जिसमें बिना बुखार के सर्दी हो, जुकाम हो, खांसी हो, नाक बह रही हो, एलर्जिक राइनाइटिस हो इत्यादि में किया जाता है। जबकि सिनारेस्ट एफ ड्रॉप्स जो है, इसमें केवल 2 केमिकल होते हैं, फेनाइलेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 मिलीग्राम और क्लोरफेनरामाइन मैलिएट 1 मिलीग्राम। और सिनारेस्ट एफ ड्रॉप्स जो है इन्फेंट्स में प्रयोग किया जाता है, यानी कि 1 माह के बच्चे से लेके 2 साल के बच्चों तक में सिनारेस्ट एफ ड्रॉप्स दिए जाते हैं ड्रॉपर के माध्यम से और इसका भी प्रयोग बिना बुखार वाली सिचुएशन में ही किया जाता है। अगला है सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन। सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन
और सिनारेस्ट में केवल पैरासीटामॉल का अंतर है। पैरासीटामॉल सिनारेस्ट में 125 मिलीग्राम होता है, जबकि सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन में 250 मिलीग्राम होता है। बाकी चीजें समान ही हैं। और सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन का प्रयोग 6 से 12 साल की उम्र के बच्चों में किया जाता है। दिन में 3 बार 5 ml देना होता है और इसका भी प्रयोग सर्दी, जुकाम, बुखार, बदन दर्द, खांसी, नाक बहना इत्यादि में किया जाता है। सिनारेस्ट ए प्लस सिरप में पैरासीटामॉल और सोडियम साइट्रेट और मेंथॉल नहीं होते हैं। इसमें केवल फेनाइलेफ्रीन 5 मिलीग्राम, क्लोरफेनरेमाइन मैलिएट 2 मिलीग्राम और सोडियम साइट्रेट 60 मिलीग्राम होते हैं। इसका भी प्रयोग बिना बुखार वाली सिचुएशन में ही किया जाता है। बिना बुखार के अगर किसी बच्चे को सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, नाक बह रही है, नाक जाम हो गई है, वैसी सिचुएशन में किया जाता है। क्या कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं सिरप का? मितली आना, उल्टी होना, सिर दर्द होना और ज्यादा नींद आना, ये इसके सामान्य दुष्प्रभाव हैं। सिनारेस्ट सिरप का प्रयोग हमेशा चिकित्सक की देखरेख में ही करें, उसकी सलाह से ही करें। तो दोस्तों, ये थी सिनारेस्ट सिरप की फुल डिटेल्स। आशा करता हूँ इस वीडियो से जरूर आपको लाभ मिला होगा। तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल सोनी हेल्थ केयर को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको निर्बाध रूप से मिल सके।